नमस्कार पोल्ट्री किसान भाई, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में फिर से एक बार स्वागत है। तो देखिए दोस्तों, आज हम आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो लेकर आए हैं। देखिए, इसलिए आपको मेरा अनुरोध रहेगा कि वीडियो लास्ट एंड तक देखिए, क्योंकि आपको जो है इस वीडियो का बहुत ही फ़ायदा होने वाला है। अगर आप पोल्ट्री फार्मर है तो बिल्कुल बहुत बड़ा फ़ायदा निश्चित तौर पर होने वाला है। इससे आप जो आपने जो मुर्गे डालते हैं उसको किस तरह से वाटर मैनेज होता है वो मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाला। लेकिन देखिए दोस्तों, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए होंगे और आपको डेली पोल्ट्री रेट फ्री में चाहिए और सारी पोल्ट्री से जुड़ी खबरें और बहुत ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसके बाजू का जो बेल आइकॉन है उससे प्रेस करना मत भूलिए। तो दोस्तों, हम अपनी वीडियो की तरफ जाते हैं। देखिए, सबसे पहले तो हम यहाँ जाते हैं। तो देखिए दोस्तों, बहुत जो लोग रहते हैं कि वो अपने पोल्ट्री में जब मुर्गे डालते हैं तो देखिए जो चिक्स डालते हैं तो उसके बाद वो मोर्टेलिटी बहुत बढ़ जाती है। तो उसका बहुत रीज़न आपको मालूम है। इकोला जैसा जो बीमारी है, बहुत ऐसी बीमारी है कि यहाँ पर आ जाती है। तो इसका सबसे मेन रीज़न क्या है, हम वही अक्सर सोचते रहते हैं कि ऐसा क्यों हुआ ऐसा क्यों। तो देखिए, सबसे बड़ा जो कारण है एक ही है, वो मतलब हमारे जो पोल्ट्री में जो पानी हम देते हैं मुर्गों को, तो ये सबसे बड़ा रीज़न है। जब हम हमारा जो पानी है पोल्ट्री का, वो जब हम अच्छा रहने देंगे तो उसी दिन से हमारे जो बर्ड है वो बहुत ही अच्छी तरीके से रहेंगे दोस्तों। तो देखिए, सबसे बड़ा रीज़न एक ही है कि वो है पानी, और इसीलिए मुझे लगा कि इस पर कुछ वीडियो बना देते हैं जिससे कि आपको फ़ायदा हो जाए। आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिए। तो देखिए दोस्तों, अगर देखा जाए तो लगभग पानी का जो पीएच हम बोलते हैं, वो पीएच मतलब पानी की क्वालिटी, तो ये पीएच जो है 7 के आसपास रहना बहुत ज़रूरी होता है। अगर 7 से ज़्यादा है या 7 से कम है तो मुर्गों के लिए मुश्किलें बढ़ जाती है। जो आप वो सर्दी बोलते हैं, वो सर्दी लगने का जो चांसेस है वो बढ़ जाते हैं। इसीलिए जो है हमें पानी की जो क्वालिटी है वो मेंटेन रखना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। तो इसीलिए मैं जो है आज की वीडियो में आपको दो ऐसे बताने वाला हूँ कि जिससे कि आपका फ़ायदा होना। देखिए, आप जो टंकी देख रहे हैं वो है एसिटिक एसिड की, ठीक है। तो ये हम यहाँ पर यूज़ करते हैं। देखिए, वो भी एसिटिक एसिड है और ये क्लीन टैप। सबसे पहले तो हम ये एसिटिक एसिड के हो जाते हैं। देखिए, इसमें हमने एसिटिक एसिड जो है रखा है। तो देखिए, सबसे पहले एसिटिक एसिड मतलब क्या होता है। देखिए, जो वर्ड है हम जो पानी टंकी में भरते तो यहाँ पर डाला जाता है, तो उसका जो प्रमाण है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए, अगर आपकी 1000 लीटर की टंकी है, देखिए हमारी 1000 लीटर की है, तो 1000 लीटर की आपकी अगर टंकी होगी तो 1000 लीटर हम जब फुल भरते पानी, तो उसमें 170 या 180 के बीच ये जो एसिटिक एसिड है वो डालना पड़ता है। और देखिए, उसके साथ साथ जो है मैं आपको ये जो कि क्लीन टैप, ये जो है जब हम 170 से 180 डालेंगे तो वही ये जो क्लीन टैप है वो भी हमें 2 गोलियां डालने का है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, जो पीएच है वो पूरी तरह से मेंटेन हो जाता है और उससे कि पानी की क्वालिटी भी अच्छी रहती है। तो फिलहाल दोस्तों, इस तरह से हमने आपको नॉलेज देने का ज़रूर प्रयास किया है कि आपकी जो पानी की क्वालिटी है वो अच्छी रहे, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया था। तो देखिए, अगर आपके आसपास आप कहीं भी यहाँ पर ये मंगा सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, फिर भी आप कितना डालना है कितना नहीं, ये भी जो अगर आपके आसपास कोई पोल्ट्री डॉक्टर होगा तो अनुभवी, उससे पूछ लो, उससे कि जरूर आपको फ़ायदा होने वाला है। तो दोस्तों, यही हम हमारे पोल्ट्री में ये एसिटिक एसिड और ये जो क्लीन टैप है वो डालते हैं, निश्चित तौर पर उसका बहुत बड़ा फ़ायदा होता है। तो दोस्तों, आज हम यही रुकते हैं और फिर नई वीडियो लेकर जल्दी हाजिर होंगे। अगर फिर अभी भी आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए। धन्यवाद।